बच्चों, वालेकुम आप सब ठीक हो? यस सर। सो आज हमने क्या पढ़ा? साउंड्स ऑफ एनिमल्स। वेरी गुड। तो आपको साउंड्स लर्न हो गई? यस सर। सो आपके सामने एक बॉक्स पड़ा, देख रहे हो? यस सर। इस बॉक्स में एनिमल्स चिट्स बनी हुई है, उसमें एनिमल्स के नाम और साउंड्स लिखी हुई हैं। आप में से एक एक बच्चा बारी बारी आएगा, एक एक चिट उठाएगा, जो साउंड उसको आएगी, जो एनिमल आएगा उसका नाम भी बताना है, उसको जो है उसकी एक्टिंग भी करनी है, उसकी साउंड भी निकालनी है। ठीक है? यस सर। मज़ा आएगा ना? यस सर। तो सबसे पहले कौन सा बच्चा आएगा? माही तबस्सुम, आ जाओ ज़रा, उठाओ इस बॉक्स से पर्ची अपनी, क्लैप करो सारे इसके लिए। लाइन साउंड निकालो लाइन की, बहुत अच्छे, क्लैप करो इसके लिए। चलो वापस, नेक्स्ट बच्चा रुकैया, इस बॉक्स से पर्ची उठाओ। जरा साउंड निकालो काऊ की। बहुत अच्छे, चलो नेक्स्ट आ जाओ इफ्रा, जरा डॉग की साउंड निकालो। बहुत अच्छे, चलो वापस, नेक्स्ट आ जाओ। कौन सा एनिमल है? साउंड करो इसकी। हाँ बोलो, साउंड करो, साउंड इसकी। बहुत अच्छे, वापस चलो, क्लैप करो इसके लिए। आ जाओ साहिबा, एक चिट उठाओ आप भी बॉक्स से। कौन सा एनिमल है बच्चे? जरा कैट की साउंड निकालो जोर से। बहुत अच्छे, उठाओ पर्ची राबिया। कौन सा एनिमल है? जरा साउंड निकालो। बहुत अच्छे, क्लैप करो इसके लिए। चलो अपनी जगह पे। तबस्सुम, कौन सा एनिमल था आपको? जरा साउंड बताओ इसकी। बहुत अच्छे, चलो आगे। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। सानिया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे। ये आपका चैप्टर नंबर 6 था, साउंड्स ऑफ एनिमल्स। तो आप सब ने साउंड्स भी सीख लिए और एनिमल से आपको लर्न होगी अब सारे। यस सर। वेरी गुड। चलो अपनी